મુસ્લિમ સમાજના અગ્રણી ધર્મગુરુ ફરી બાબા કાદરીનો ઈદકાલ આજરોજ સુરતમાં થયો હતો જેમાં મોટી સંખ્યામાં મુસ્લિમ સમાજના લોકો અંતિમ વિધિમાં હાજર રહ્યા હતા અને સુરત શહેરના દરગાહ પર તેમજ તેમની નમાઝે જનાદા અદા કરીને દરગાહના કબ્રસ્તાનમાં દફનવિધિ કરવામાં આવી હતી દક્ષિણ ગુજરાત યુનિવર્સિટીના પરીક્ષા વિભાગના પૂર્વ રજિસ્ટર સજાદા સજાદાસિન સૈયદ ફરીદ્દીન સૈયદ અબ્દુલ રહીમ કાદારી બાવાએ આજરોજ અંતિમ શ્વાસ લીધા હતા

उनके लिए तो क्या बहुत बड़े बुजुर्ग थे यूँ कि वे तो चले परहेजगार हमेशा रोजे में लगभग तो रहते थे तीन महीने के रोजे साल भर में भी रोजे और पूरी रात इबादत करना ये इनका मामूल था और लोगों की खिदमत करना चौबीस कलाक कर उनका दर खुला रहता था कभी भी कोई रात को भी आवे कभी भी आवे तो उनके लिए खड़े हो जाते और उनकी खिदमत जो भी रूहानी हो जिसमानी हो उसका वो इलाज कर देते हैं। कितने साल की उम्र उनकी उम्र लगभग 82 टू होगी बयासी साल होगी बयासी और वो साउथ गुजरात यूनिवर्सिटी में एग्जाम डिपार्टमेंट के हेड थे जब तक के रिटायर्ड हुए साउथ गुजरात यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम डिपार्टमेंट के हेड थे और जब तक के वो सर्विस में रहे वहाँ तक एक ही डिपार्टमेंट में ईमानदारी से काम किया और ये खाता कोई दिशा को दिया नहीं जाता है ईमानदारों को देना पड़ता है हमें इनकी ज़िंदगी से क्या सीख मिलती है कि भाई खिदमत करो और इबादत करो अल्लाह की और कोई का बुरा मत करो हर इंसान की खिदमत करने का हौसला रखो तुम्हारे दर पर कोई भी आ जाए वो तुम्हारे दर से खाली नहीं जाना चाहिए वो तो कुछ भी हौस पागने तो क्या है कि तुम्हारे पास कोई घोड़े पे बैठ के आवे कुछ मांगने के लिए तो उसको दे दो उसकी मजबूरी तुम नहीं जानते अल्लाह ही जानता है तो क्या है कि ये उनका यही तरीका था